टू अनदर वीडियो। तो फ्रेंड्स आज हम हैं अन्ना के साथ। सो फ्रेंड्स आज हम लोग जाने वाले हैं शाम को शोरूम होंडा के, क्योंकि फ्रेंड्स एक्चुअल में क्या है, हमने एक गाड़ी फाइनल की थी कल, होंडा अमेज। ठीक है, तो उसका कलर देखने हमें शोरूम में जाना है। तो कलर फाइनल करके 2-3 दिन बाद हम डिलीवरी ले लेंगे अपनी गाड़ी की। तो शाम को चलेंगे, शाम को मैं बनाऊंगा व्लॉग पक्का। और परसों आने का बर्थडे था तो मैंने बनाया नहीं उसका व्लॉग। चलो मेकअप करो, फिर वीडियो बनाना, मेकअप करो। सो फ्रेंड्स मैं इतने दिन से व्लॉग इसलिए नहीं डाला था क्योंकि मेरे एग्जाम चल रहे हैं। मम्मी हाँ बोल दो। सो फ्रेंड्स होंडा अमेज हमने फाइनल कर लिया है। तो कितना बदमाशी करती है बाबू तो फ्रेंड्स देखते हैं अब क्या होता है, कैसे होता है। तो एनीवेज आज यही मैं आपको बता रहा था। एक्चुअल में ज़्यादा कुछ तो नहीं है फ्रेंड। कलर कमेंट तो फ्रेंड मेरे ऑफ पड़े, मेरे को ऑन करने आते नहीं है क्योंकि मैं 9 साल का छोटा सा बच्चा हूँ। ठीक है, तो फ्रेंड्स एक्चुअल में बात ऐसी है कि हमारे पास एक स्कूटी है, एक्टिवा। ठीक है, तो जब हम लोग बैठते थे तब मम्मी तक तो आ जाते थे, पर आने की अब प्रॉब्लम होती है। तो इसलिए हम एक सुंदर सी गाड़ी खरीद रहे हैं। अरे ये क्या कर रही हो? अन्ना मेकअप कर लिया आपको। करो करो। सो फ्रेंड्स में क्या बातें हैं। और फिलहाल तो मैं अपने घर में हूँ, देख सकते हो आप। सो एनीवेज फ्रेंड्स, अरे यार ये आपने क्या किया? इसको लगा आपने आप ये क्या है? ये क्लच। सो फ्रेंड एक्चुअल में उसमें क्या है, टॉपेस्ट मॉडल था, उसका नाम था। कल टेस्ट ड्राइविंग के लिए आए थे वो लोग, तो हमने बैठ के पूरा फाइनल कर लिया अच्छे से। तो बहुत अच्छी गाड़ी थी और उसकी रेट है कम से कम 8,70,000 रुपये, है ना मम्मी? सो फ्रेंड्स फिलहाल तो हम शाम को 6-7 बजे निकलेंगे आराम से। अब पापा जब ऑफिस से आ जाएंगे तभी तो करेंगे। मेरी तो अभी क्लास डन हुई थी, एग्ज़ाम करके आया था मैं, तो बहुत दिन से वीडियो नहीं आई, तो इसलिए मैंने बोला कि आज वीडियो बना लेते हैं। सो फ्रेंड्स नहीं है। सो फॉर द फुल सेंस चलो सुंदर बना देना। तो आप देख ही सकते। सो फ्रेंड्स अभी देखो गाड़ी फाइनल तो हो गई है। 2-3 दिन में हम डिलीवरी ले लेंगे। 3 दिन में नहीं, 10-15 दिन। 10-15 दिन लगते हैं डिलीवरी लेने में। नवरात्र में मंगाएगा, सब चीज सेट करेगा गाड़ी का। और फ्रेंड सबसे अच्छी बात तो ये है कि हमें क्या, और फ्रेंड्स मम्मी से पूछो आप लोग, मतलब कितनी ज़्यादा स्पेस थी, मम्मी बताएगी। मम्मी बता दो कितनी ज़्यादा स्पेस थी। आपका दम नहीं ना घुट रहा था, बस ठीक है मेरे लिए। मेरा तो नहीं घुट रहा था। नहीं घुट रहा था तो अच्छा है। सो फ्रेंड्स अमेज अच्छी है, टॉपेस्ट मॉडल। टॉपेस्ट नहीं मम्मी, उसका सेकंड वाला मॉडल लिया है ना, होंडा अमेज वी, टॉपेस्ट मॉडल में।
और फ्रेंड्स, कल टेस्ट ड्राइविंग देख ली, अच्छी सी, चाबी भी अच्छी थी। और मम्मी, वैसे 10-15 दिन सेट वेट करने में कैसे लगेंगे ये बता दो मेरे को। बेटा पैसा लग जाएगा, लोन पास करा जाएगा, टाइम तो लगता है। तो मतलब वो वही लोग केक वेक लाएंगे। हाँ। सो फ्रेंड्स, बहुत लोगों को पता होगा, जिन लोगों ने गाड़ी खरीद रखी होगी, बड़ी सी चाबी मिलती है ना मम्मी, है ना, है ना। और फ्रेंड्स, एक्चुअल में चाबी जो होती है वो 2 मिलती है आपको, कि अगर एक गुम जाए तो दूसरी। और वैसे तो मेरे को लग रहा था वैसे उसमें स्टार्ट बटन है, इंजन ऑफ और ऑन का। तो जब हम शोरूम में जाएंगे आपको दिखा देंगे। मतलब हाँ, हमारा फिक्स नहीं है पूरा, फिक्स तो है बस कलर। मम्मी, कलर रेड कर ले क्या? नहीं, वाइट तो 5,000 का पड़ रहा है, महंगा है, जबकि वाइट ही सबसे ज्यादा सस्ता मिलता है गाड़ियों में, हैं? तो कौन सा लेंगे? ब्लैक वाला जो देखा वो सही है। ब्लू तो मम्मी बताऊं क्यों नहीं है, ब्लू था मम्मी, सारे बिक गए मॉडल। प्रधानमंत्री नु बिजी तुरंगा। सो फ्रेंड्स, अब देखते हैं, कलर फाइनल कर लेते हैं, फिर आपको बताते हैं, जो होगा होगा, जो नहीं होगा वो नहीं होगा। प्रधानमंत्री नु सो फ्रेंड्स, गाड़ी तो, और मम्मी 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 मम्मी, हाँ। गाड़ी की वो होम डिलीवरी कर देते हैं क्या? हैं? होम डिलीवरी क्यों करवाएंगे, जाके ले आएगा गाड़ी। लंदन से थोड़ो आ रहा है कि होम डिलीवरी करवा। वैशाली में मैंने होंडा का एक शोरूम देखा था, कहीं वही तो नहीं है? पापा वैशाली में बता रहे थे, हैं? वहाँ पर एक होंडा के शोरूम के पास ही एक बच्चे का घर है। हटो हटो। तो वहाँ से ये कि प्रधानमंत्री नु किन्ना बिजी तुरंगा। क्या हुआ लड्डू? So friends, anyways, the vlog end here. So friends, please like, subscribe और बेल आइकन दबा दें, जिससे आपको सारी नोटिफिकेशंस मिल सके। सो फ्रेंड्स, अगली वीडियो तक के लिए बाय बाय।